हेलो गाइस, वेलकम टू अवर न्यू वीडियो। तो आज का हमारा कुरियर पैक हुआ है ये कामरूप असम का। इसमें हमने पैक करा है होंडा अमेज डीजल का कंप्रेसर पैक करा है और साथ ही साथ हमने ये कंडेंसर पैक करा है। तो इसी ऑल ओवर इंडिया किसी को कार ऐसी पार्ट की रिक्वायरमेंट रहती है, हमारे से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कीजिएगा। रंजन ऑटो पार्ट्स के नाम से शॉप है हमारी, रोहतक हरियाणा के अंदर। हम कार एसी इंडिकेटर पार्ट्स में डील करते हैं। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी अवेलेबल रहेगी। तो किसी को कोई भी ऐसी पार्ट की रिक्वायरमेंट रहती है होलसेल में, टेक्नोकॉल कंपनी की जो रेंज है हमारे पास सारी अवेलेबल हो जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।